अस्सलाम वालेकुम तमाम भाइयों को। मैं सजाद अदर प्लम्बर। आज हमने ये वाशरूमों की मेन लाइनें डाली हैं, आउटलेट जिन्हें कहा जाता है। और ये हमने केबल कैप लगाया है। एक तो वाशरूमों की एयर के लिए इसको लगाया जाता है, और दूसरा इसके ऊपर जो पाइपों में बारिश का पानी वगैरह जाता है वो नहीं जाएगा, और जो वाशरूमों की एयर है ना वो इस केबल कैप के ज़रिए ना यहाँ सुराखों से बाहर निकल जाएगी। और ये तुर्क प्लास्ट कंपनी का है। ये हमने सारी प्लग टी लगाई हैं ताकि कल को कोई वाशरूम में मसला बने और ढक्कन खोल के वाशरूमों की बंदा सफाई कर ले।